हाय, वेलकम यू ऑल टू प्रियदर्शनी टॉक्स। प्रियदर्शनी टॉक्स में मैं प्रियंका प्रियदर्शनी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज फिर आई हैव कम हियर इन फ्रंट ऑफ यू टू टेल अ स्टोरी ऑफ पंचतंत्र फ्रॉम इट इज़ अ स्टोरी फ्रॉम बंच ऑफ स्टोरीज ऑफ पंचतंत्र। द टाइटल ऑफ द स्टोरी इज़ द मंकी एंड द वेज। इस स्टोरी का जो शीर्षक है वो है बंदर और लकड़ी का खूंटा। जी हाँ, एक समय की बात है, एक जगह शहर से कुछ ही दूर पर एक जगह मंदिर में लकड़ी का कुछ निर्माण मंदिर के निर्माण हेतु कुछ लकड़ी का काम हो रहा था। इस काम के लिए ढेर सारे लकड़ी आए थे और उसको चीरने के लिए बहुत सारे मजदूर काम में लगे हुए थे। और ये शहर से कुछ ही दूर होने के वजह से जब खाना खाने का समय होता है तो मज़दूर खाना खाने शहर जाते हैं और इस क्रम में उन्हें आने जाने में खाना खाने तक में 1 घंटे का समय लग ही जाता है। तो एक बात की बात है, मज़दूर लकड़ी चीर रहे थे। खाना खाने का समय हुआ तो मज़दूरों ने आधा चीरा हुआ जो मोटा सा लकड़ी का लट्ठा था उसके बीच कील फंसा दी ताकि बाद में आरी उसमें घुसाने में आसानी हो, क्योंकि वो कील घुसाने पर जो लकड़ी का जो लट्ठा रहता है वो दोनों डिवाइडेड, एक भाग में जो डिवाइडेड होते हैं 2 भाग में, वो दोनों स्प्रिंग की तरह कील को ज़ोर से दबाए रखते हैं तो कील उसमें दबी रहती है और आके बाद में आरी घुसाना उसमें आसान हो जाता है। तो मज़दूर खाना खाने गए थे और लगभग 1 घंटे का समय लगने वाला था। इतने में बंदर का एक झुंड आया। बहुत सारे बंदर थे उसमें से एक बंदर बड़ा ही शरारती था। उसे बेवजह तोड़ फोड़ करने की, बेवजह किसी चीज़ में टांग अड़ाने की बड़ी ही आदत थी। बंदर का जब झुंड आया तो बंदरों के सरदार ने सारे बंदरों को कहा कि मुझे फॉलो करो और चलो एक पेड़ पे, यहाँ लकड़ी के पास किसी को नहीं रहना है। लेकिन वो जो शरारती बंदर था उसने तो बात नहीं सुननी थी। सारे बंदर पेड़ों पे चले गए, वो शरारती बंदर पीछे ही रह गया और वो लकड़ी को देखने लगा। लकड़ी के जो लट्ठा था लकड़ी का उसको देखने लगा। उसमें फंसी कील के बारे में वो देख के सोचने लगा, ये क्या चीज़ है, इससे क्या होता है, इसे अगर मैं निकाल दूँ तो क्या होगा। तो ये सोचकर उसने आरी उठाई और लकड़ी पर घिसने लगा। आरी से किर किर की आवाज़ें आने लगी। बंदर ने गुस्सा कर आरी फेंक दिया, क्योंकि किर किर की जो आवाज़ है वो बंदरों की भाषा में निकट्टू उसे कहते हैं। तो बंदर ने गुस्सा कर आरी फेंक दी। फिर भी वो खड़ा होकर कील को देखने लगा, छूने लगा, सोचने लगा कि इसे अगर मैं निकाल दूँ तो क्या हो जाएगा, इसका क्या काम है। ये सोचकर वो कील को हिलाने लगा। इस क्रम में कील हल्की सी हिली तो वो अपने शक्ति पर बड़ा ही गर्वान्वित हुआ। उसे बड़ी ही प्रसन्नता हुई अपने आप पर, बड़ा प्राउड उसने फील किया और कील ज़ोर ज़ोर से खर खर करते हुए, आवाज़ निकालते हुए और कील उसने हिलाना शुरू कर दिया। इस बीच में इस कार्य जो वो कर रहा था उस बीच में उसे पता ही नहीं चला कि उसकी पूंछ कील के 2 पार्टों के बीच में, 2 भागों के बीच में आ गई है। फाइनली हिलाते हिलाते वो कील निकल ही गई और जैसे कील निकली, लकड़ी का जो 2 भाग है वो क्लिप की तरह आपस में फटाक से कर चिपक गई और बंदर की पूंछ अंदर दब गई, जिसकी वजह से बंदर तेज दर्द से चिल्लाने लगा। इतने में मजदूर के भी आने का समय हो गया। सारे मजदूर लौट आए। मजदूरों को देखकर बंदर को तो लगा डर, और डर भी था। फिर बंदर चिल्लाने लगा और उसने झट से जोर लगाकर वो जल्दी से भाग गया और इस भागने के क्रम में उसकी जो पूंछ थी वो कील के बीच में ही फंसी रह गई, पूंछ टूट गई, बंदर भाग गया। तो यहीं पे कहानी ख़त्म होती है। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है, एज ऑल द स्टोरीज, ये मॉरल हमें मिलता है कि जब हमें किसी चीज़ को करने का दिमाग ना हो, I mean, कोई चीज़ जब हम हमारे कैलिबर से बाहर हो, हमारे कैपेसिटी से बाहर हो, हमारे समझ से बाहर हो, तो हमें यूं ही उसमें अपना दिमाग ना भिड़ाना चाहिए। कुछ चीज़ें सीख के भी की जाती हैं, हमें सीखना चाहिए, उसके बारे में जानना चाहिए, तब भी उसमें टांग अड़ानी चाहिए। हमें किसी भी चीज़ में हमेशा टांग नहीं अड़ानी चाहिए, क्योंकि कभी ना कभी हमारी टांग भी फंस सकती है। That was all for today. How did you like it? Please mention it in the comments section. And if you have not subscribed my channel yet and you are viewing it, please do subscribe my channel, that is Priyadarshini Talks, and for that please click on the subscribe icon and press the bell icon so that you can remain updated. And share between your friends, like it, comment on it, take care, and remain happy, keep smiling, keep shining, keep glowing, and God bless you all. Keep telling stories to everyone. Love your kids, love yourself. Bye bye.